बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसे हैं आप लोग। आज एक अफसोसनाक ख़बर भी है कि इस्लामाबाद में आया है जी ज़लज़ला, जिसका मैग्नीट्यूड है जी 5.8। ठीक है, इतनी शिद्दत का भी नहीं और समझ लें कि इतनी शिद्दत का है भी। जहाँ तक बात की जाए दोस्तों कि पाकिस्तान में ज़लज़लों की तारीख़ तो वो बहुत ही भयानक है। 1945 में 8.1 का 8.1 मैग्नीट्यूड का ज़लज़ला आया था बलूचिस्तान के अंदर। और चूँकि वहाँ पे इतनी आबादी नहीं थी, ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ था, लेकिन वो बहुत ख़तरनाक किस्म का ज़लज़ला था। इसी तरह दोस्तों 2005 की अगर बात करें तो आपको पता है कि वो जो खैबर पख्तूनख्वा और इस्लामाबाद और पंजाब के कुछ इलाके वो बिल्कुल तहस नहस हो चुके थे, और कश्मीर के कुछ पार्ट्स थे, तो वो कश्मीर का उसका एपिक सेंटर था। तो वो 7.6 मैग्नीट्यूड का ज़लज़ला था और उसने पाकिस्तानी कौम को तो हिला के रख दिया था, यकीन करें। इसके अलावा 2013 2015 के ज़लज़ले और छोटे मोटे ज़लज़ले भी आते रहे हैं। अभी आज की बात है कि 5.8 मैग्नीट्यूड का ज़लज़ला आया है। तो दोस्तों आप सब जानते हैं कि ज़लज़ले आते क्यों हैं। ये टेक्टोनिक प्लेट्स होती हैं। और फिर मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि पाकिस्तान में पाकिस्तान जो है ना, वो दो टेक्टोनिक प्लेट्स के दरमियान वाक़या है। एक यूरेशियन टेक्टोनिक प्लेट्स है जो आपके बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा को कवर करती हैं, और गिलगित बल्तिस्तान के इलाके, ठीक है, और कश्मीर के कुछ इलाके। और एक टेक्टोनिक प्लेट जो है वो इंडियन टेक्टोनिक प्लेट है, जिसमें पंजाब और सिंध के इलाके आते हैं। तो इस हवाले से पाकिस्तान बहुत ही डेंजरस है ज़लज़लों के हवाले से ज़लज़लों के हवाले से। लेकिन अल्लाह का बहुत बहुत करम है कि अभी तक सिर्फ एक आध जो डेंजरस ज़लज़ले हैं जिसमें बहुत नुकसान हुआ है। इसके अलावा यहाँ पे हाँ फ्लड ज़रूर आते रहे हैं। 2010 का फ्लड बहुत ही डेंजरस था। तो ये जो टेक्टोनिक प्लेट्स होती है ना दोस्तों, ये जब आपस में रगड़ खाती है ना, तो इनमें एनर्जी पैदा होती है, सिस्मिक एनर्जी, और उससे फिर वो जॉल्ट आते हैं और हाइपोसेंटर बनता है। और एपिक सेंटर वो एक ऐसा प्लेस होता है जहाँ से फिर वो जो जॉल्ट्स होते हैं, ज़मीन हिलती है, शिवर करती है, और वो होता है जी ज़लज़ला। अब इस तमाम तनाज़र में अगर सिर्फ हाँ एक और बात मैं आपको बताता चलूँ, चाइना में 2010 में ज़लज़ला आया था चंगदू के मुकाम पे। चंगदू उनका एक शहर है, और आप यकीन करें कि ये 2010 की बात है और पूरा शहर सफास्ती से मिट गया था। लेकिन उन्होंने फिर उसको दोबारा नए सिरे से रिकन्स्ट्रक्ट किया, और मेरा ख्याल है को 5-7 माह के अंदर अंदर, या हो सकता है इससे भी कम हो, उन्होंने पूरा शहर वैसे ही बना लिया, बल्कि उससे भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, कि ऐसे लगता था कि जैसे ज़लज़ला आया ही नहीं। तो अब तो वो अपनी जब बिल्डिंग्स बनाते हैं ना चाइनीज़ लोग, तो वो उसके अंदर ऐसी वो जो प्लेट्स डाल देते हैं जो कि बैंट होती हैं, और जो 13 मैग्नीट्यूड का भी ज़लज़ला होता है ना, उसको भी बर्दाश्त कर लेती हैं। और आपको पता है जापान में ज़्यादा गहरी लकड़ियों के बनाए जाते हैं, ताकि वहाँ पे अगर ज़लज़ले आ भी जाएं, क्योंकि वहाँ पे ज़लज़ले आते रहते हैं। तो इन तमाम चीज़ों से जो मेरी मुराद है आप लोगों से बात करने की, वो ये है कि अल्लाह ताला हम पे रहम फरमाए। बहुत से लोग हैं जो गफलत का शिकार हुए पड़े हैं, अल्लाह ताला हमें माफ़ फरमाए और हमें सीधे रास्ते पे चलाए। तो ये जो ज़लज़ले हैं ना, या फ्लड्स हैं, ये ऐसी चीज़ें हैं, ये इनको रोका नहीं जा सकता, ठीक है। जिस तरह बिजली गरजती है, मुझे याद है आज से 3-4 साल पहले की बात है कि हांगकांग में जब वो बिजली गरजी और वो नीचे गिरी, और उन्होंने तो खैर अपनी बिल्डिंग्स के ऊपर लगाए होते हैं जी मैग्नीट्यूड्स लगाए होते हैं, उनको खींच लेते हैं और फिर उसको ज़मीन बोस कर देते हैं। और चाइना में भी ऐसे ही होता है, लेकिन हमारे पाकिस्तान में इसका कोई बंदोबस्त नहीं है, आपको भी पता है। तो यहाँ पे अल्लाह ना करे इस तरह के आफात आ जाए तो हमारा जानी और माली नुकसान ज़्यादा होता है। रिसेंटली ये 2-3 साल पहले की बात है, खैबर पख्तूनख्वा में जब फ्लड आया था, तो देखिए कितने होटल्स के होटल ही तबाह हो चुके थे, और बड़े घर ज़मीन बोस हो गए, पानी की नज़र हो गए। तो हमारी तैयारी नहीं है, साइंटिफिकली तो हम बहुत पीछे हैं, और हमारी तैयारी भी नहीं है। और नेचुरली एक और भी चीज़ है कि जिस तरह जुल्म बर्बरियत हो रही है ये फ़लस्तीन के मासूम लोगों पे, ये मेरा ख़्याल है कि इसको जितना भी डिस्क्राइब कर सकें वो कम है, बहुत कम है।
तो अल्लाह ताला से रहम की उम्मीद है और अल्लाह ताला से रहम की दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उनकी मदद फरमाए। हमसे वो बहुत दूर है लेकिन दिल हमारा उनके साथ धड़कता है। तो हो सकता है कि ये जो ज़लज़ले आ रहे हैं उसी चीज़ का शाखसाना क्यों ना हो। ये रिसेंटली जो मलेशिया में हुआ, वो आपको पता है कि वो पुत्रा हाइट्स पे आग लग गई और बहुत सी जानें गई और बहुत सी जानों को बचा लिया गया। उनमें पाकिस्तान के 5 जो खैबर पख्तूनख्वा के पख्तून भाई थे, उन्होंने हिम्मत जताई और उन्होंने बहुत ज़्यादा कुर्बानी, उन्होंने अपनी जान जोखों में डाली और उनको बचाया। इस पर भी मैं बात करूँगा इंशाल्लाह ताला। तो हमें डरना चाहिए अल्लाह ताला की ज़ात से और दुआ करनी चाहिए, या अल्लाह कि जहाँ जहाँ पे हम नहीं पहुँच रहे वहाँ वहाँ पे तेरी मदद जाए। और इंशाल्लाह ताला वो जो मासूम लोग हैं, उनको जो फौत हो चुके हैं, जो शहीद हो चुके हैं, उनको तो वापस नहीं लाया जा सकता, लेकिन जो ज़िंदा बचे हैं उनकी अल्लाह ताला मदद फरमाए और हमें इन ज़ल्ज़लों से महफूज फरमाए। अपना भरपूर ख्याल रखें और दुआ करते रहा करें। अल्लाह हाफ़िज़।